So we have done problems in which work done. Now we know work done, how to calculate numerically force into displacement. Make sure displacement is along the direction of force. And if such a situation is not happening, try to see which component of force is along the direction of displacement. So what type of problems we did? किसी को ऊपर उठा रहे हो ऐसा type हमने करके देखा. Then we saw normal pushing, just force on the same direction and displacement on the same direction. Now the easiest one. Then we also saw that force is being pulled this side and displacement is on this side. Then we know cause study just a bit. And the parent definition for force remains, work remains the same. Work is equal to always Fs cos theta. लेके चलिए Fs cos theta. Or always you if you think that work is equal to force into displacement, then force and displacement should be in the same direction. अगर वो same direction नहीं हो रहा है ना, आपका गड़बड़ हो जाएगा, right? आज एक और टाइप का प्रॉब्लम देखते हैं, थोड़ा सा एडवांस, लेकिन आपको ऐसे टाइप में वर्क कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, इसमें सब कुछ क्लियर हो जाएगा, राइट? लेट्स सी वर्क डन. दीज प्रॉब्लम्स इन मैकेनिक्स आर नोन एज वेज प्रॉब्लम्स. इसमें सब क्लियर होगा आपका, कितने टाइप के फोर्सेस होते हैं, व्हाट नॉट. सो पे अटेंशन. हाँ, now this in physics or mechanics is called a wedge. You know what is a wedge? Wedge is like a triangular block of wood. kabhi aircraft park hone ke baad dekhiye, aircraft ke tires ke niche wedge dal dete hain so that ruka rahega. ye wedge bolte hain hum isko, wedge. a block of wood which is triangular pyramid, right? if packing wagera dete hain na, this is a wedge. now wedges are also considered as an inclined plane. bachpan mein padha hai na, this is an inclined plane. if you put something aise aa jayega. and wedges have a characteristic angle of inclination which is, say this is my angle of inclination, let this angle be theta. theek hai na, ye angle of inclination hai. pehle samjhiye, don't get into that habit of drawing. first you have no idea about wedge. so if you go on drawing now, you will not understand. that's why I'm taking time, it is recorded, don't worry. so what we will do, we will place a block on this wedge. theek hai, so we'll place a block. let's place one block on this wedge. is Anya there? okay, this is a block on the wedge, right? and initially we'll say that this wedge offers a frictionless surface. there is no friction. नो फ्रिक्शन मतलब ये ब्लॉक तो स्विंग करके ऐसे आ जाएगा, ठीक है ना? नाउ इफ द वेज, अगर ये वेज नहीं होगा सीधा होता तब नहीं आता था, ऐसे करने से आ जाएगा. सो व्हाट इज हैपनिंग, बेसिकली मदर अर्थ इज पुलिंग. सो तो ये तो अपने वेट के लिए आ रहा है ना, मोर हेवियर इट इज और जोर से नीचे आएगा. सो वी टुडे विल सी व्हाट इज एक्चुअली वर्क डन, हाउ टू कैलकुलेट वर्क डन इन सच सॉर्ट ऑफ सिनेरियोस. ऑब्वियसली वी नो इट विल मूव फ्रॉम दिस डिस्टेंस टू दिस, द डिस्टेंस इज नॉट द इशू. हाउ टू फाइंड दैट फोर्स, हमें तो फोर्स चाहिए ना, वी हैव टू फाइंड अ फोर्स विच इज अलोंग दिस डायरेक्शन. इसी के ऊपर आज का स्टोरी है और इसमें ध्यान से देखिए पहले, ठीक है? सबसे पहला चीज जो आपको मालूम करना पड़ेगा ऐसे केस में, थोड़ा सा ज्योमेट्री की जरूरत है. नाउ व्हाट आई डू इज दैट आई फर्स्ट ट्राई टू फाइंड आउट, लेट्स से आई एम प्लॉटिंग द सेंट्रल एक्सिस ऑफ दिस ब्लॉक. Horizontal as well as vertical. Block को नजर में करके, ठीक है? तो समझ में नहीं आएगा आप बोलना. These will become very fast once you have a interactive panel which is hovering on my head nowadays. Is it clear? Right? Now this is a, so let's have something. What we have here is a, we have something called an inclined plane, and the inclined plane is offered by something known as a wedge. And I'll give you all time to write, but first understand theta is equal to angle of inclination. are we fine? so ek to wedge ho gaya number 1. the second body that I have out here is a block, and the block will have a mass which is equal to mkg. samajh mein aaya?
क्लियर, देखो तो कितना मजा आ रहा है. यू आर नॉट ड्रॉइंग सो यू आर अंडरस्टैंडिंग नाउ, अदरवाइज यू आर इन अ रैट रेस ओनली टू ड्रॉ करने से मजा नहीं है. नाउ फर्स्ट थिंग आई एम ट्राइंग टू प्लॉट इज द वेट ऑफ दिस ब्लॉक. वेट ऑफ दिस ब्लॉक, weight acts from where? From the center of gravity. I know it has not been symmetrical, assume that it is symmetrical, okay, and the weight acts exactly vertically downwards. Weight is always vertically downwards, so the weight will act vertically downwards. Ye hai mera weight, this is my weight. Are we fine? For simplicity purpose I have just done some tuk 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 aise line of action dikha kar rakha. Ab thoda sa ab jo bhi karunga wo typical triangle hai aur dhyan dijiye aaram se. Right, how much is this angle beta? 90 degree, because ek bar ho jayega to aapko sab samajh mein aa jayega. This is 90 degree. I'm trying to find out what is the angle the weight makes with the vertical of the block. Vertical of the block, blocks but theek hai na. So my interest is to find out this particular angle. ये angle निकालने की इच्छा है, ठीक है? This is 90, agreed? This angle is 90. Can you tell me, children? हाँ? अरे ये vertically down आया गया ना? ये 90 degree है, ठीक है? Have you understood now? Okay. So ये वाला जो angle है ना, इस angle को मैं just simplicity के लिए लिख रहा हूं. से सपोज आई एम राइटिंग दिस y, ठीक है? आप खुद ही बोलो तो y की वैल्यू क्या होगी? 180 डिग्री माइनस 90 प्लस थीटा. डू यू एग्री? y शुड बी इक्वल टू, हाँ, तो y की वैल्यू कितनी हो गई बच्चा? 90 माइनस थीटा. क्लियर? अच्छा, ये जो वेज का इंक्लाइन सरफेस है और ये जो इसका हॉरिजॉन्टल है, दोनों पैरेलल लाइंस है, और ये रेड वाला बढ़िया से बन रहा है क्या ट्रांसवर्सल, तो ये वाला एंगल कितना बनेगा? ये भी वाई बनेगा. क्लियर? ट्रांसवर्सल है ना, उसके लिए पैरेलल पैरेलल. क्या भाई प्रॉब्लम हो रहा है? ठीक ना? अच्छा, एंड देन दिस इज अ हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल. That means अब मुझे इस एंगल की तलाश थी ना. आई वॉन्टेड दिस एंगल फॉर द टाइम बीइंग. आई एम राइटिंग इट एज एक्स. दिस इज व्हाट आई एम इंटरेस्टेड इन. डोंट यू थिंक माई एक्स शुड बी इक्वल टू 90 माइनस वाई? माई एक्स शुड बी इक्वल टू 90 माइनस वाई बिकॉज दिस एंगल इज 90. ओवरऑल दिस एंगल इज 90 डिग्री, है ना? क्लियर? तो 90 माइनस वाई करें तो कितना आ जाएगा? 90 माइनस 90 माइनस थीटा विच इज इक्वल टू थीटा. सो दिस इज अ वेरी नाइस फाइंडिंग इन मैकेनिक्स. ऑलवेज रिमेंबर, ऐसा होने से ये एंगल थीटा ही होता है, ठीक है ना? ये कैसे थीटा हुआ दिखा दिया ना, आपको याद रहेगा. जैसे देखने के लिए यहां पे 90 बनाइए, वाई वाई, तो ये थीटा. क्लियर? एनी डाउट? क्योंकि अभी अगर डाउट नहीं है मैं ये सब मिटाऊंगा, लेकिन आई वोंट कीप दिस एनी मोर बिकॉज दे आर नॉट ऑफ माई यूज. ठीक है, ये सब मेरे यूज के नहीं है, मैंने मिटा दिया इनको. ठीक है, आपका मन ओके है तो दैट इज थीटा. क्यों? ऑन द ड्रॉ, हां, वर्टिकल एक्सिस हॉरिजॉन्टल एक्सिस, तो दिस एंगल इज थीटा. इतना क्लियर हो गया मुझे? सो नाउ आई एम सेइंग दैट माय वेट ऑफ द बॉडी, वेट ऑफ द बॉडी इज हाउ मच, एंड इसको भी धीरे से मिटा दिए, ये सब की अभी और जरूरत नहीं है, ये समझने के लिए डाला था आपको. So the weight of the body which is coming downwards, this weight is equal to mg, and mg is acting at theta with the vertical of the blocks. Clear? Very good. Now obviously the block is going to come from here to here, kahin to yahan pe slip karke aayega. Hame work done nikalna hai. Work done nikalne ke liye work ka definition kya hota hai beta? Work is equal to force into displacement. Basic lagayenge to force into displacement, and this is an inclined plane, so the display it will be a short straight line movement only, so it's a displacement. Question is, the issue is not with displacement. Displacement we can always calculate what it is. Say, ले लेंगे कुछ s, but acid formula जब आप लिख रहे हो तो हमेशा याद रखना both should be in same direction, ठीक है ना?
ये है, पर अभी आपको कोई फोर्स मिला नहीं है। अभी mg तो देखो भाई साहब नीचे की तरफ जा रहा है, तो ऑब्वियसली mg के साथ तो नहीं कर सकते, वी कैन कैलकुलेट विद वर्क, राइट। नाउ लेट्स स्टार्ट प्लॉटिंग द अदर फोर्सेस आल्सो। नाउ व्हेनेवर अ बॉडी इज रेस्टेड ऑन अनदर सरफेस, द अदर, अभी माय मोबाइल इज ऑन दिस सरफेस, द टेबल इज नॉट ब्रेकिंग डाउन, दैट मींस द टेबल इज एक्सर्टिंग अ फोर्स ऑन दिस मोबाइल, दैट्स कॉल्ड नॉर्मल रिएक्शन। नॉर्मल रिएक्शन का नाम ही है नॉर्मल। नॉर्मल इन मैथमेटिक्स इज 90 डिग्री, इट एक्ट्स नॉर्मल टू द सरफेस ऑफ कॉन्टैक्ट, मेटिंग सरफेस, दिस इज द मेटिंग सरफेस। ब्लॉक का ब्लू और इसका भी है, यहाँ पे ब्लॉक भी तो है ना। अच्छा थोड़ा ऐसा कर दे तो और शायद समझ में आ जाएगा आपको, देखो तो ये मेटिंग सरफेस हो गया दोनों का। नॉर्मल रिएक्शन इसके डायरेक्शन में नॉर्मल मारेगा आपको, मार दिया नॉर्मल रिएक्शन ऊपर की तरफ, ठीक है। ये दूसरा फोर्स आ गया Fn, नॉर्मल रिएक्शन। सो हम क्या क्या लिखे यहाँ पे, वेट इसका आ गया, तो ये कैलकुलेशन मिटा देता हूँ, समझ में आया ना। अच्छा चलो कोई बात नहीं, तो वेट इसको मिटाता हूँ, नहीं तो मजा नहीं आएगा लिखने में। अभी हम लिखते हैं यहाँ पे फोर्सेस, लिखते हैं सारे फोर्सेस क्या क्या है। फोर्सेस नंबर वन वेट, वैल्यू कितना है भाई साहब, mg कैसा एक्ट कर रहा है, वर्टिकली डाउन। नंबर टू क्या निकाला हमने, नॉर्मल रिएक्शन, नॉर्मल रिएक्शन कैसा एक्ट कर रहा है, fn, ये एक्ट कर रहा है परपेंडिकुलर टू कॉन्टैक्ट सरफेस, वेरी गुड, परपेंडिकुलर टू कॉन्टैक्ट सरफेस। भाई साहब फाइनली ब्लॉक किधर आएगा बोलो, इस साइड ही आएगा ना। तो सारे फोर्सेस गायब होने के बाद, सारे फोर्सेस गायब होने के बाद हमारा तो कुछ ऐसा होना चाहिए, देखो तो लेट्स से दिस इज माय ब्लॉक, ठीक है, ये ब्लॉक, दिस ब्लॉक इज गोइंग टू स्लाइड डाउन, देयर इज नो फ्रिक्शन, डू यू एग्री और नॉट, यस। सो एंड ऑफ द डे डोंट यू थिंक एक एफ नेट इस साइड में आना पड़ेगा, यस yes. हाँ ये एफ नेट इस साइड आएगा, स्लाइड किस साइड करेगा बेटा, इसी साइड स्लाइड करेगा, यानी कि ये होगा आपका डिस्प्लेसमेंट एस, और जब सिनारियो ऐसा बन जाएगा हमारा चेहरा खुशी से झूम उठेगा, हमारे लिए वर्क डन फिर क्या हो जाएगा, एफ नेट इंटू एस, है ना, yes. तो इस भाई साहब को ही तो ढूंढना है हमें। और अगर ये स्लाइड नहीं करता, सपोज इट इज नॉट स्लाइडिंग, देन एट दिस कंडीशन व्हाट इज द कंडीशन, इक्विलिब्रियम का कंडीशन होगा। इक्विलिब्रियम मतलब नेट फोर्सेस ऑन एक्स एक्सिस एंड वाई एक्सिस शुड बैलेंस, वाई में भी बैलेंस होना चाहिए, नहीं तो ये ऊपर उड़ के चला जाएगा, और एक्स में भी बैलेंस होना चाहिए, है ना। तो अभी हमारे इसमें ये तो बैलेंस तो है नहीं अभी, दैट्स व्हाई इट इज गोइंग टू स्लाइड डाउन, है ना। बैलेंस होता तो ये रह जाता ना, इट इज नॉट गोइंग टू स्टे हियर, आई एम जस्ट ड्रॉइंग दिस ड्रॉइंग डिपिक्स अ पर्टिकुलर मोमेंट व्हेन द पिक्चर वाज टेकन, अदरवाइज द ब्लॉक इज गोइंग टू स्टार्ट कम डाउन बिकॉज़ देयर इज नो फ्रिक्शन, आवर एंटायर जॉब इज बीइंग कंसीडर्ड ऑन फ्रिक्शनलेस, रखते ही स्वीक करके आ जाएगा आइसक्रीम की तरह, अंडरस्टूड, क्लियर सो फार। चलो अब हम क्या करेंगे, एवरी फोर्स कैन बी ब्रोकन डाउन इन टू इट्स कॉम्पोनेंट्स, द ग्रीन वाला देखते हैं कैसे काम करता है, ठीक है, let's see how the green works, oh not bad, Anya just tell me whether you can pick up the green or not, okay, now mg ko hum split karenge into its components, so mg gets split into, every vector can be resolved one in the x direction and one in the y direction, I don't know, dekho to, can you see this, is this being picked up, it is very faint, very faint, okay, very faint, no issues, so what we do, we have no other option but to go to our lovely little black, so we have split mg in this direction, and whenever we split a vector the split should always be in perpendicular position, to ek isme toda dusre wale ko isme toda, abhi samajh mein aa raha hai, we have broken it into these two components, the mg has been broken, in fact you can apply your parallelogram law also if you want, kuch aisa hai,
and mg is the resultant of the vertical and the horizontal. Samajh mein aa raha hai? Have you understood this or not? Mg has been split down into two components now. This is one component of mg. I'm writing it as the mg as what? The vertical component, and this is the component of mg along the horizontal. What does it try to show? It shows that if mg horizontal and vertical would have been acting on this block, the combined effect would have been the effect produced by the weight alone. Now when you split it into two, slowly forget from your mind this weight. तीनों को नहीं सोच सकते. ये एक को हमने दोनों रूप में देख लिया. अब वो लाल वाला नहीं है पिक्चर में. द रेड वन, हाँ, द रेड वन इज नाउ गॉन आउट बिकॉज रेड को आपने दोनों तरफ से ले लिया है. आइदर यू गेट अ बॉइल्ड एग और यू गेट ऑमलेट. ऑमलेट में योक एंड एल्बुमिन आर कंबाइन टुगेदर. बॉइल्ड एग खाओगे तो योक अलग से मिल रहा है, एल्बुमिन अलग से मिल रहा है. तो ये वाला तो गया, अभी लाल चला गया. अब जरा यहीं पे बॉडी को देखो, ठीक है. अब क्या हो गया, ये जो वेट है इसको हमने रिजॉल्व किया. वी रिजॉल्व्ड इट इनटू टू कंपोनेंट्स. एंड दिस क्लास नोट व्हेन यू प्रिपेयर कीप इट फॉर योर ग्रेड 11. ये अगर क्लियर है आप कितना प्रॉब्लम कर रहे हो. टू कंपोनेंट्स, वन वाज अलोंग द हॉरिजॉन्टल एंड वन वाज अलोंग द वर्टिकल. Are we fine? ठीक है. ये वाला कॉम्पोनेंट का वैल्यू क्या होगा वो देखना पड़ता है. नाउ जस्ट लुक एट दिस एंगल. ट्राई टू टेक कॉस ऑफ थीटा, कॉस ऑफ दिस थीटा. नाउ ट्रिगोनोमेट्री कम्स. कॉस थीटा इज एडजेसेंट बाय हाइपोटेन्यूज. एडजेसेंट कौन सा है? ये. ओके, लेट्स टेक द ट्राइंगल से ए बी, कोई बात नहीं, सी ये ले लो, ए बी सी. समझ में आ रहा है? एबीसी, एबीसी में कॉस ऑफ थीटा क्या है बोलो? एसी, एबी. एसी की वैल्यू क्या है बेटा? एसी की वैल्यू ही मुझे नहीं पता, वही तो मुझे चाहिए, ठीक है ना. और एबी की वैल्यू कितनी है? एमजी. दैट मींस एसी की वैल्यू क्या हो गई? एमजी कॉस थीटा. रिमेंबर इन योर होल लाइफ इन सच सॉर्ट ऑफ डायग्राम wherever theta is with that vertical, that side of the vertical, if theta was here na, this would have been mg cos theta. To aage se jab aap 11 wagera mein drawing dekhoge yahan pe directly likh deta hai mg cos theta. Aap bologe mg cos theta kaise hua, jahan theta yahan se hua. Samajh mein aa gaya? So the vertical one that you got here was mg cos theta. Clear? Now take sin theta in this end. Yahan pe sin theta le lo. Sin theta would be opposite side, this one, and this one is same as this one. Parallelogram na, same hi to hoga. So opposite side is how much? BC divided by AB. So BC ki value kitni hui? AB sin theta, MG sin theta. So ye wala hamara kitna ho gaya? mg sin theta. So you can use any of these. Any of these, मतलब यही तो चाहिए ना. ये force तो यहाँ पे act हो रहा है ना. हम तो parallelogram में देख रहे हैं. यहाँ देखो एक ही है. So the horizontal one came as. Now many people will have a confusion, sir. Generally in books they say vertical is sin theta, horizontal is cos theta. Depends upon which orientation you are seeing. This whole thing. I am not having a electronic board, otherwise I can rotate this also. Tab koi the horizontals becomes the verticals becomes the this is in 3D space mein dekhoge to what horizontal what vertical. Clear? Samajh mein aaya? Ab zara yahan pe diagram ko dekhte hain, theek hai. Now look at the diagram, just and look at this diagram, you will understand. No, I'll not spoil this. Let us see from here. Now if you see, now imagine that this is your x axis and this is your y axis. Understood? For the block,
In this, what we call is free body diagram analysis. Just see the block now. Now, if you see the block on the let's first see on the y-axis. On the y-axis, the normal reaction is balanced by mg cos theta. That's why na body niche ja raha hai, na body upar ja raha hai. Ab aap bologe, sir, normal reaction acts from here, weight is here. Ultimately, every vector can be taken and it can be thought from here. You can translate the vector. There is no issue. Is this clear? Have you understood this? Normal reaction is being balanced by mg cos theta. So, y-axis mein toh koi garbadi nahi hai. Because if there was an unbalanced force on y-axis, ya toh ye niche dhasta, ya ye upar contact chhod ke chala jata. Clear ho gaya? Cos theta from? mg और x-axis समझा नहीं बेटे ये एंगल से नहीं हमने ये थीटा है ना ये एंगल हमें दिया रहेगा प्रॉब्लम में अ वेज विद एन इंक्लिनेशन ऑफ 30 डिग्री हम तो इससे आगे बढ़ रहे हैं हमें पता भी नहीं ना वो पहले पहले आपको हमेशा इसका मेजरमेंट मिलेगा अब ये 90 माइनस थीटा है वो हमें पता है वो इशू नहीं है दैट्स नॉट एन इशू इफ दिस इज थीटा दिस इज 90 माइनस थीटा ठीक है बहुत चीज दिखाएंगे आपको पहले आप ये देखो y एक्सिस बैलेंस हो गया अच्छा जरा तो यहां पे क्या है बैलेंस्ड है बैलेंस्ड टेंशन तो है नहीं हमको तो जब बैलेंस्ड है तो मैंने फ्री बॉडी में y एक्सिस पे कोई डायग्राम ड्रॉ ही नहीं किया 1400 मुझे क्या मतलब है व्हाई शुड आई ड्रॉ दिस टू फोर्सेस अननेसेसरी दे हैव कैंसिल्ड ईच अदर ओके जरा x एक्सिस में देखिए तो भाई साहब क्या हो रहा है एक्स एक्सिस में खाली एक फोर्स है एम जी साइन थीटा एंड यही वो कल्प्रिट फोर्स है जो हमारे ब्लॉक को करके लेके आएगा ही इज रेस्पॉन्सिबल फॉर ब्रिंगिंग अस एफ नेट क्या वैल्यू है इसकी एम जी साइन थीटा अब देखते जाओ डोंट गेट कंफ्यूज बाय सर यू सेड दैट वर्क इज ऑलवेज एफ एस कॉस थीटा That theta is the angle always between, theta is the angle between the force and the vector. Ab clear hoga sab dekhte jao. So work done in this case should be coming out how much? Mg sine theta into s. Finally our value will be mgs sine theta. So many joules will be our work done. In such a problem, The mass of the block will be given to you, the gravity will be given to you, and displacement will be given to you, that is sliced down 10 centimeters, make sure you convert it into meters, and angle of inclination will be given to you. Baat samajh mein aa raha hai aapko? Angle of inclination will be given to you. Now hold on, abhi maza aayega. Ab man mein ek khujar bujar hota rehta hai, sir ye sin theta hum log hamesha jante work. First let us defend this sin theta. What is work? Work is said to be done when the point of application of force moves along the direction of force. Where is the displacement? This side. Which is the force which is going on this side? Mg sin theta. आपको अगर ये sin theta से लफड़ा लग रहा है तो आप इसको नाम दे दो. Mg sin theta is equal to F1. F1 into S. No issues. Does your heart clear this or not? As the definition of work. Yes. Clears it? चलो. ये चीज आपको समझ में आया नाउ सपोज दे से दैट देयर इज अ फ्रिक्शन आल्सो इन दिस सरफेस सेट सपोज वी आल्सो इंट्रोड्यूस सम फ्रिक्शन अच्छा फ्रिक्शन इंट्रोड्यूस करने से फ्रिक्शन फोर्स कहां पे जाएगा ऑपोजिट जाएगा जिस साइड आएगा उसका ऑपोजिट जाएगा मींस द फ्रिक्शन विल बी एक्टिंग आउट हियर अलोंग द कॉन्टेक्ट बिटवीन द टू सरफेस हाँ माइनस फ्रिक्शन बट द फ्रिक्शन विल बी कमिंग हियर ना सो अगेन इट्स अ वेक्टर यू कैन टेक द वेक्टर हियर इटसेल्फ तो अल्टीमेटली जब यहां पे एनालिसिस करोगे और मान लो आप फ्रिक्शन दिखा रहे हो सो देयर विल बी अ फ्रिक्शन फोर्स दिस साइड व्हिच इज एफएफ एंड आई एम राइटिंग हियर इफ यू हैव फ्रिक्शन देन द फ्रिक्शन फोर्स इज एफएफ इन दैट केस ये वाला जो एफ नेट है ना दिस एफ नेट F net will be equal to mg sin theta
minus FF. And why are you saying this? You are saying mg sin theta is more in value. That's why still the block is coming. नहीं but still coming, right? तो ये हो गया मेरा net force into displacement. पर question कैसे आएगा पता है? Estimate the amount of friction required so that the block stays on. उस केस में क्या करना पड़ेगा? Mg sin theta has to be equal to friction. And that's why friction is called a limiting force. क्यों देखो? Mg, M की value आपको पता है? G की value आपको पता है? Sin theta is also constant. Don't you think Mg sin theta is a constant? बढ़ तो नहीं सकता है ना? M उतना ही है. Mg sin theta after... अरे क्या addition? Block को जो लाइए, ये बर्फ तो नहीं है कि पिघलना शुरू हो गया और इसका mass कम हो गया. M is constant, G is constant, theta is constant, so Mg sin theta is constant. So friction will be having the maximum value, which is Mg sin theta. If still you want this fellow to come down, give any force, even an ant can come and just kiss this block and it will slide down because you have created F net. And whenever it will slide down with acceleration, whose value will be equal to A is equal to the net force divided by the mass of the block. Mass of the block. So another question. The block wants to slide down. Look at the question, Manchaita. Slide down. And then our RF has tied one thread to it. ताकि ना गिरे. होता है ना घर में लैडर ऐसे रखते हैं तो हम लैडर को एक थ्रेड बांध के रख देते हैं हवा से नहीं गिरे. कैलकुलेट द टेंशन ऑन द थ्रेड. एमजी साइन थीटा इज द टेंशन ऑन द थ्रेड. How much should be the thread tension so that the block does not slide off? Mg sin theta. And the moment Mg sin theta is strong enough to make this ball go, then your tension is weak. Now, one more common sense. Common sense. Look. This is frictionless. Again, we go back to frictionless. Numerical, I will give it. If you put value, you can do it. Okay? Now, ये लिखने से यही अंडरस्टैंडिंग नहीं होता. मुझे कितना आंसर कर रहे हो. दिस सो मच यू ऑल वुड नॉट हैव आंसर्ड. नाउ पुट सम बेसिक नॉलेज. दिस ब्लॉक इज गोइंग टू स्लाइड डाउन. थोड़ा आराम से आएगा. ये ब्लॉक सबसे स्पीडली कब आएगा? कब सबसे स्पीडली आएगा जरा सोचो तो. आई वॉन्ट द ब्लॉक टू कम डाउन. स्टार्ट करके आ जाना चाहिए. ब्लॉक एकदम स्टार्ट करके आ जाना चाहिए. हाँ बढ़िया बात बोला. तो अगर हम इसको ऐसे लंबा कर दे तो आएगा वो जोर से. ऐसा करते तो थोड़ा जोर से आएगा कि नहीं? ऐसा करे तो और जोर से आएगा. ऐसा कर दे तो सर आपकी मन की बात पूरी हो जाएगी. आपकी मन की बात पूरी हो जाएगी. पूरा जोर से आ जाएगा. पूरा जोर से आएगा. यानी कि व्हेन द इंक्लिनेशन इज 90 degree, force, net force should be maximum, na? ठीक नहीं? ठीक तो? Net force कहाँ निकाला था आपने? Mg sin theta. और आपने बोल दिया है कि इसको 90 degree कर दो. Sin 90 का value कितना होता है भाई साहब? 1. इसका maximum value is when theta is 90 degree. What is the maximum value of Mg sin theta? Maximum value. Mg. Mg. Mg से ज़्यादा तो value हो नहीं सकता है ना? Because अच्छा सुन लो. Sin theta is such a interesting ratio. Its value always is from minus one to plus one. Sin theta, any angle you take, it cannot be more than minus one to plus one is the maximum value. Now, if you want this to be maximum, you should have maximum mass. मास तो तुमको मैं दे दिया. तुम क्यों मैक्सिमम मास मांग रहे हो? और नहीं मिलेगा, उतना ही है. जी मैक्सिमम भगवान ने दे दिया है तो साइन थीटा को मैक्सिमम करना पड़ेगा. साइन थीटा का मैक्सिमम वैल्यू कितना है? 1. और साइन थीटा 1 कब होता है? 90 होगा तो सबसे स्पीड में गिरेगा. अनदर एंगल ऑफ अंडरस्टैंडिंग. अरे रुक जाओ और भी मजे लो. अभी अभी हुआ ही कहा. हाँ then mg sin theta plus that force. But we will, that's why we are saying F net na. मेरे घर में पांच राहु बच्चे हैं. I am saying one राहु.
One Rahu equal to five Rahus. Now just see one more. Now we go to the basic of work, jaise aapne sikha tha. Forget everything. Everything you forget. What is the only force that comes to your mind? Mg. ठीक है ना? And Mg को अगर हम इस साइड में ले जाए, that is this particular. This is the angle that Mg is making with the resultant force. So let's say अभी हम Mg को ना W लिखता हूं थोड़े देर, confused नहीं होने के लिए. तो मैंने जो पहले definition में work देखा था, work is equal to, आप क्या पढ़ते थे? Fs cos theta. F क्या है आपकी? W. Work is equal to W. W means weight, okay, हाँ. S तो ऐसी है हमारा. Into cos of theta. Cos of theta means this angle. This angle. So इसको मैं phi लिख दूँ? Phi लिख दिया आते, ठीक है? Cos phi. Phi, we call it phi, phi, phi. आपको x चाहिए, x लिख लो. It should be this angle, not this angle. Whenever you, by the trivial definition, how do you go by work? Work? Full form means? Adjacent side by angle. नहीं, adjacent side लिखूंगा ही नहीं मैं. मैं वो सब तो हो गया. मैं क्यों adjacent side लिखूं? I am saying I am going by the very basic definition of work done. अच्छा. वेरी बेसिक डेफिनेशन. कहां बनाओ, कहां बनाओ, कहां बनाओ? ओके, यहां पे. ओके, चलो फ्री एंड करता हूं इसको. राइट, दिस इज द वेट डब्ल्यू, अग्रीड, एंड द डिस्प्लेसमेंट इज हैपनिंग इन दिस डायरेक्शन एस, एंड यू नो दिस एंगल एस थीटा. Right? I am saying in such a scenario, how, what were you taught work done? Work done is force into displacement into cos of the angle between them. What is the angle between them? This angle? Yes. Can I write this angle as x? लिख दिया, चलो. ठीक है? आपके definition से work done क्या हो जाना चाहिए? W S cos x. और यही वो x है ना? समझ में आया? W का वैल्यू कितना होता है भाई साहब? Mg. S को ऐसे लिख लें, cos को cos ही लिख लें, सर x को ये लिख लें 90 माइनस थीटा लिख लें, एंड मैथमेटिक्स में cos ऑफ 90 माइनस थीटा इज sin थीटा. याद करो, व्हाट इज cos 30? रूट थ्री बाई टू. व्हाट इज sin 60? रूट थ्री बाई टू. व्हाट इज sin 30? हाफ. व्हाट इज cos 30? 60 half, sin 0, 0, cos 90, 0. Sin और cos में जहां 90 का रिश्ता हो जाता है ना, values are same. इसी को आप लिख सकते हो MGS, cos 90 minus theta is same as sin theta. अरे कैसे भी कर लो, घूम के वही आंसर आएगा. देखो, yes. This is to clear your thought. ये जो आप सोचते ना, सर sin theta में फीलिंग नहीं आता, सर work बोले तो cos theta होना चाहिए. ले cos theta से करके. Cos theta तब होता है जब you take the angle between the force and this. मुझे मेरे 11 में अगर कोई ये डायग्राम समझाता ना, मैं और स्कोर करता. We only knew one thing, वेज आने से ऐसे बना दो, ये थीटा होने से ये थीटा, एंड सर यूज टू से this angle will become cos theta. कभी कभी तो इसी को cos theta ले लेते थे. पूरा problem is to come wrong, and then some boy or girl, oh, okay, okay, I took it wrong. समझ में नहीं आया why I took it wrong. Why are you taking it wrong? You didn't understand it. अब समझ में आया तो अभी हम कहीं भी बना सकते. अब आप जितने सवाल पूछना है एक एक करके पूछिए. नहीं नहीं, मैं क्या बोल रहा हूं, ऐसे देखो. अगर कोई, दिस इज बेसिक ट्रिग्नोमेट्री, थोड़ा थोड़ा देख लो ये. व्हाट आई वांटेड टू टेल यू इन ट्रिग्नोमेट्री बेटा, इफ यू गेट टू कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स, टेक टू कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स, 60 30 आर कॉम्प्लीमेंट्री ना. साइन में जो 60 होगा ना, कॉस में वही 30 होगा. साइन का रिश्ता है कॉस के साथ, तो कॉस का भी साइन के साथ. टैन का होता है कॉट के साथ, और साइन का वाइफ कौन है? कोसेक.
कॉस का वाइफ कौन है? सेक. कोसेक सेक में रिश्ता होगा, साइन कॉस में रिश्ता होगा, कॉस टैन में. सो साइन एंड कॉस. नाउ से सपोज, डिड यू अंडरस्टैंड दिस? यस. साइन 60's वैल्यू, साइन 60's वैल्यू इज रूट 3 बाई 2. इफ यू चेक कॉस 30 विल ऑल्सो बी रूट 3 बाई 2. अच्छा, लेट मी सी अनदर पेयर. इज 0 एंड 90 कॉम्प्लीमेंट्री? यस. साइन और कॉस सेम होगा. साइन 0 0 होता है, कॉस 0 कॉस 90 भी 0 होता है. अब इसको थोड़ा सा जेनेरिक कर दे. थीटा 90 माइनस थीटा, आर दे कॉम्प्लीमेंट्री? यस सर. जेनेरिक ना, थीटा 90 माइनस थीटा, थीटा 90 माइनस थीटा, ठीक है ना. तो इसमें जो साइन होगा इसमें कॉस होगा, तो जो कॉस होगा वही साइन होगा. ओह, अंडरस्टूड. अब आपको जो पूछना है पूछ सकते हो. आई एम डन, माय जॉब इज डन. अब इसमें हम प्रॉब्लम कर सकते हैं. द मास ऑफ द ब्लॉक इज सो मच, द एंगल ऑफ इंक्लिनेशन इज 30 डिग्री, कैलकुलेट द वर्क डन. नाउ वर्क डन में ये डायग्राम को स्प्लिट करके एक बार यू फाइंड आउट व्हाट इज दैट वन फोर्स पुलिंग यू, अ जॉब इज डन. ना तामझाम इज गॉन. अब इसमें कितना कुछ दे दो. सो एंड सो हैज हेल्ड इट अप विद अ स्ट्रिंग, कैलकुलेट द टेंशन फेल्ट बाय द स्ट्रिंग व्हेन द ब्लॉक जस्ट ब्रेक्स इट एंड गोज अवे. That means pulling force should be equal to tension. उसी वक्त ब्रेक हुआ, just ब्रेक हुआ मतलब. We equal मतलब equal, that is the last yield. उसके ऊपर हुआ तो और rope design करने देगा. Calculate, select the type of rope by the tension factor so that the block. So what type of rope should you take? You should start your problem with tension greater than this. Tension greater than this, and then they will tell you tension, you know of the rope, how much of maximum mass can you be held, can it be held. So T greater than mg sin theta, g ka value pata hai, sin theta pata hai, to aapko m ka value mil gaya. Matlab is rope mein isse zyada bhari eeta rakhoge to sasura susar ke gir jayega. Yes sir. This is, let's say, regular kind. Now you increase the angle of inclination, so will the tension break? Haan, increase hai, bilkul. Abhi aap baithe ho na, अभी आप बैठे हो, मैं आपके सर के ऊपर, मेरा प्यारा बेटा कैसे हो, बाल ऐसे पकड़ने से कैसा लगेगा, विल यू गेट हर्ट? नो. आप बोलोगे मम्मा थोड़ा और कर दो, ऐसे ही पकड़ के अगर ऐसे उठा दो गोभी की तरह, तब टेंशन नहीं बढ़ेगा. इमेजिन आनिया लॉन्ग हेयर, टेक हर हेयर एंड जस्ट होल्ड देम एंड मेक हर लटको, चिल्लाएगी नहीं, टेंशन बढ़ेगा ना. हाँ. अभी फैशन के लिए यू वेयर दिस मच ऑफ इयर रिंग, 5 किलो का तोला बना देंगे तो फिर How are you nowadays? टेंशन बढ़ जाएगा. ये समझ में आया? अभी आपको जो कॉपी करना है कॉपी कीजिए. Now you copy it, make this diagram and make it, and while making this diagram also you will let go five. Use your, we have got time. कुछ नहीं, there is no funda in teaching you more and more. It's about wedge. Means this problem, अगर आपके स्कूल में दे दिया तो there will be parent teacher revolt. But if you want to study physics later on, you should know how to do it. And you take your scale. नहीं है, मैं scale देता हूँ. सुंदर से लेके बनाओ, है ना? ले ना. हाँ. किसी को scale चाहिए और हाँ है. हाँ, ये छोटे से नहीं होता है. First you yourself try to find out how that angle theta came. You yourself try to find out. हाँ बोलो क्या हो गया बेटू? रिजोल्व करने के लिए, क्योंकि देखो ये जो FN है ना, ये FN तो FN हमें जो हो सके जितना हो सके एक फोर्स में लाना है सिस्टम को. FN और FN अपना ऐसे आ जाएगा और ये टेरा है. जो जो सब फोर्सेस एक्सिस के साथ होते हैं उन्हें रिजोल्व करने की जरूरत नहीं है. तुम यार सुबह उठते हो, नियम से पढ़ाई करते हो, तुम्हारी कान पकड़ने की क्या जरूरत है? जो बच्चे इस दिशा में चल रहे हैं ना, इस दिशा में एक्स एक्सिस में, वो समाज के अच्छे बच्चे हैं. जो वाई में चल रहे हैं वो भी समाज के अच्छे बच्चे हैं. शैतान ये सब है जो इंक्लाइन रहता है, क्योंकि इंक्लाइन को जब भी हम रिजोल्व करेंगे तो इसको क्या बोलेंगे? आज से तुम स्कूल जाओगे और तुम पूजा करोगे. ये नोटोरियस बच्चा है लाल वाला. अगर ये लाल वाला इधर होता ना तो भी इसको खोलते.
job is to bring all forces on x, y. Then in y we will see what is net y and net x. Finally, अच्छा कैसा रहेगा? ये body ऐसे ही आ रहा है, या तो फिर ये body ऐसे जाता, ये double movement तो नहीं दिखा सकता है। तो आपको finally हमेशा एक ही direction में एक force मिलेगा। अब आप बोलोगे सर, हमने तो हमेशा x axis ऐसे पढ़ा था। अरे भूतनिका, जब तुमने ऐसे पढ़ा था, y को भी तो ऐसे ही पढ़ा था ना? हमने थोड़ा सा x को घुमाया तो y को भी घुमाया, एक ही तो बात है। फाइटर एयरक्राफ्ट के जो पायलट होता है उसको x एक्सिस और y एक्सिस क्या दिख रहा है? रोजर, आई हैव गॉट अ लॉक ऑन, वो तो ऐसे ही दिखेगा ना उसे, बस वैसे ही है। करो, नाउ मेक द डायग्राम, फर्स्ट कन्विंस योरसेल्फ हाउ टू गेट थीटा, इफ यू हैव नॉट अंडरस्टूड, और छोटा बना, और अगले साल से टर्म से ये कॉपी में अलाउ नहीं करूंगा बेटा। जो बच्चा फिजिक्स में अच्छा है, ये नहीं, ये गिटार का कॉपी है, फिजिक्स बोले तो सफेद कॉपी, या शो रेड, आई एम सो सॉरी, आई हैव, ओह यस यस, आई हैव गॉट रेड, व्हाई नॉट गिव मी रेड, ऐसे कभी भी नहीं होता, फिजिक्स हमेशा व्हाइट पेज, जितना बड़ा बुक होता है तभी तो आप सीखेंगे। हाँ, ट्राई टू गेट, नहीं, यू हैव टू गेट, इधर ग्लेन मैक्सवेल के साथ फोटो खींचते हैं और उधर किताब नहीं लाता है कुछ भी। वो थीटा क्या हो गया? तब से पेंसिल को ऐसे नेल पॉलिश की तरह देख रहे हो, अपने आप को जस्टिफाई, यू फर्स्ट जस्टिफाई हाउ यू गॉट दिस एंगल एज थीटा, ठीक? हाँ, नाउ डू इट, देन ओनली इट विल हेल्प यू हाउ यू गॉट इट थीटा। दीज आर cos 180, cos 180 अभी आपको समझने के लिए आपको यूनिट सर्कल समझना है, लंबा होगा, मतलब वहां तक जाने के लिए आप, सी राइट नाउ इफ दिस इज एक्स एक्सिस क्वाड्रेंट ना, वी डू एवरी, यू आर डूइंग एवरी प्रॉब्लम अप टू ग्रेड 10 इन हियर दिस सेक्शन, दिस इज 0 डिग्री अप टू 90 टू 180 में हम अभी नहीं करते हैं, इसमें ASTC हो जाता है, एक फॉर्मूला है, ऑल साइन tan cos at sugar to coffee after school to college assam state transport corporation, kaise bhi yaad rakho, is quadrant mein har koi positive hota hai, in this quadrant only sine will be positive, sine 120 will be positive, rest all will be negative, aur yahan cos negative hoga, zara aise hi socho na, cos 180, cos ka yahan pe cos kaisa rehta hai, adjacent by hypotenuse, hypotenuse adjacent will always become on the negative side, इसलिए negative होता है, पर वो आपकी अभी जरूरत नहीं है, फिर उल्टी हो जाएगी। कहीं भी फंसोगे तो पूछना, बट खुद से बना के देखो, एंगल 90 हो रहा है कि नहीं, थीटा हुआ कि नहीं, देन ट्राई टू, maybe this block you may draw 2-3 times, alag alag forces lao us pe, play with the block, acha idhar ja raha hai, ye idhar ja raha hai, that is balance, now see every free body is to be analyzed within a quadrant axis system, aur yahi pe sab mara mari ho jayega aur fir ek ya do bachega, is case mein slide kar raha hai isliye net force hona padega, ab isme extra question bhi dega, work, we can give acceleration question, what is the acceleration of it? अब यहां पे क्या कर दो, और इसको टफ करें, ग्रेड 11, यहां पे पुली लगा दो, पुली लगा के यहां पे एक स्ट्रिंग लगा के एक और ब्लॉक को यहां ले आओ, हैं? ये जितना जाएगा ये उतना, वर्क डन, ऐसे भी कर सकते हैं, वेयर विल इट मूव, एट व्हाट अमाउंट ऑफ वेट विल इट सस्पेंड दिस, ये भी मालूम कर सकते हैं, हाँ श्रेय, ये चैलेंज टू होल्ड दिस होता ना, फिर जैसे लूज करेंगे, यू ऑल डोंट डू प्रैक्टिकल्स, नहीं है ना स्कूल में, जैसे आप वेट लूज करोगे देखना ये सुई जाना शुरू करेगा, मैकेनिक्स इज इंटरेस्टिंग, समझ आए साहब? हाँ, ये हमेशा हर चीज को एक्स और वाई के पाल्ले में तोलिएगा और तोलते समझ में आ जाएगा,
मैंने उसको क्या बताया था, बताया जो जो फोर्सेस इन एक्स और वाई में आते हैं ना उन्हें कभी हम रिजोल्व नहीं करते हैं। हाँ सो देखो अभी ये एफ एन फोर्स किस लाइन में आया, एक्सिस पे आया ना, अच्छा बच्चा है। अगर इस लाइन में आता अच्छा बच्चा, इस लाइन में आता अच्छा बच्चा, इस लाइन में आता अच्छा, ये कौन है, ये शरारती बच्चा, इसी को रिजोल्व करेंगे। इसको बोलेंगे आज से तुम बेटा पूजा पाठ करो और तुम स्कूल जाओ, तो तुमने इसको तोड़ दिया। ये लड़का अभी कहाँ जा रहा है, स्कूल जा रहा है और ये वाला पूजा पाठ कर रहा है, देखो ये इसको काट दिया है ना। हाँ और नॉर्मल में फ्रिक्शन रहेगा, ये दिस इज द मोस्ट जेनेरिक रिप्रेजेंटेशन। फ्रिक्शन हुआ तो हुआ, नहीं हुआ तो नहीं हुआ। अंडरस्टैंडिंग? Another one thing going wrong. Your copy cannot change its direction. Your ruler has to change the direction. That is how. Imagine you are doing engineering drawing. You have fixed, you know, plates. The chart on which we draw in engineering is not called a drawing paper. It's called a drawing plate. So the drawing plate has got a drawing board. And you clip your drawing plate. It will be like an art easel in front of you. Tum kya usko ghumate rahoge kya? That's why we use drafters. They can rotate on any side. Everything has a use. हाँ सर, हुआ कि नहीं, आराम से बनाइए और ये इक्वेशंस लिखिए सब। हाँ बोलो, कहाँ फंस गए? हाँ हो सकता है ना, 10 एक ही दिन में आप सोचते हो राइट डायग्राम बन जाएगा, हमने कितने बनाए कितने गए। समझ के मजा आया? हाँ, ये आपके कोर्स में हो ना हो उससे मतलब नहीं है, हमें आपको समझ में आना चाहिए हाउ एक्चुअली अ ड्राइंग हैपेंस। वेरी गुड, यू शुड ऑलवेज यूज कलर्स। यू अंडरस्टूड दिस ना, एनी फोर्सेस आर ऑलवेज रिजॉल्व अलोंग द क्वाड्रेंट। या सो एफ एन एस कम ऑन द क्वाड्रेंट, नो इश्यूज। This fellow is the notorious fellow. So we break it into one brother who starts going to school and one who starts doing puja pat. And this is what you will study in grade 11, Newton's second law. This is Newton's second law. Net force acting on a body is directly proportional to the rate of change of momentum, and the net force will always bring. Now again, now short answer type questions. Will this block slide down with uniform motion? Never, because net force is acting on it. If there is net force, then there is a net. ये कभी भी uniform motion में आ ही नहीं सकता है। हाँ बोलो सर। हाँ, ये दोनों हमेशा इक्वल होगा। ये क्यों इक्वल होता है, पहले बार आपको मैंने करके दिखाया था और वो आप भी करो, क्योंकि हर बार डायग्राम ऐसा नहीं। और घर के लिए होमवर्क क्या है पता है? घर के लिए होमवर्क है यही सिनारियो। लुक एट मी, योर होमवर्क इज ड्रू द मिरर इमेज ड्रॉइंग, द वेज इज ऑन दिस साइड, नाउ इट विल फॉल ऑन दिस साइड। The same thing, just that the wedge is like this and the block is like this, it slides down this side, this is 30 degree. तो आपका थीटा एकदम क्लियर हो जाएगा एक बार। Is this exercise not better than starting to draw as soon as I draw? Even if I write there, Rama defeated Ravana in wedge drawing, aap to wahi likh doge. This is Ghatotkach and that is Bheem. Bhai sahab, khana wana ho raha hai? Yes. Haddiya to nikal gayi hai. Haan? Iske baad X-ray mein sirf t-shirt utarne ki der hai. यथार्थ तुम और मत हंसो, तुम इसको कंपटीशन दे रहे हो। हाँ, तुम्हारा तो डिफाइंड पिजन चेस्टेड बॉडी, तो इसका आ जाएगा।
क्या है ना, खेल कूद करके अगर गिर गए ना कभी, तुम्हारे चोट लगने के चांसेस बहुत ज्यादा है, बिकॉज कुशनिंग नहीं है ना, हड्डियां है ना लग जाएगी, नॉन मोमेंटम, हाँ थोड़ा थोड़ा कुशन रहता है, ठंड भी इसको ज्यादा लगेगा, एडिपोस टिश्यू ना, ही विल फील कोल्ड आल्सो क्विकली, हड्डी रहेगा मतलब मोमेंटम जल्दी जीरो हो जाए, और जितना लंबा होता है उतना हड्डी ब्रिटल हो जाएगा ना, अभी नहीं, he will feel the issue when he if he retains in this figure, which he will not because his ethnicity is from Rajasthan na, to abhi to Rajasthan mein rehta nahi hai, agar pura Rajasthan mein rehta to ghee bhi kha ke jab ye budda hoga tab tak ye mota ho jayega, agar tab tak mota nahi hua na aur lamba ho gaya to elderly age mein problem hai, dard gir jane se fracture, brittle hota jayega na chamda, fast bowlers never bend up, dekhna niche se ball nahi uthate hain, बाकी जितना लंबा आप हो गए बाद में आपको उतना ही मुश्किल होना शुरू हो जाता है, स्केलेटन इज क्वाइट हैवी ऑफ अ मैन, हाँ साहब ठीक ठाक हुआ इस बार ड्राइंग, वाह बढ़िया, यस सर, यू नो व्हाट इज द होमवर्क ना, टू मेक द सेम एनालिसिस व्हेन द वेज इज ऑन द ऑपोजिट साइड, नाउ राइट ऑल दिस, and if you want to solve a problem on this you can take some data also, if you want to add some thing, aap kuch data le lo, mass same problem, the mass is 1 kg, theta is 30 degree, length of the plane is 10 meters, means your displacement is 10 meters, okay, and g you take as 10, calculate work done by the gravitational force. Why do we say work done by the gravitational force? Because it's mg sin theta and mg is a gravitational force. So work done by the gravitational. The mass you take as 1 kg. Angle of inclination take as 30 degree. Length of the inclined plane means it is sliding down a distance of 10 meters. Okay. 30 डिग्री मतलब साइन 30 हाफ होता है, जी को 10 ले लो, जी इज 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, वाह दे लव यू अ लॉट, आई एम द ओनली वन हु इज द क्रूक फेलो इन दिस अर्थ, यस सर देख, I'm the only fellow, their school is allowing them to take G as 10. He said that that's a good news. I said, yes, the whole world is kind except me. And I'm the only crook fellow on this planet. Yeah. Mm-hmm. I have a job. Sir, for us, different question. Anya, kya funde diya bachcho ko dekha, baitha baitha ke. And you should see the posture. Hands on there. Left leg jo hai, wo aisa curl. And you know दे रही है बैठ के, you know कैसे नो करेंगे आप बताएंगे तब ना नो करेंगे, you know एक बच्चा आके कितना कुछ हैंडशेक देते हुए, अन्य what was there in that green packet they gave you? वाह लाभ भी हुआ,
she has to bring school has biochemistry and record a biochemistry and record book you take for your school tomorrow for internals Piyusha's information for you wait are we supposed to submit today yes okay hold this and you can talk yeah you can see you didn't come no so they're going to give you zero if you don't give it tomorrow What's your name? Rachel. Do I get them chemistry? Get chemistry also. Okay. We get the port cards like next. This is dual microphone system. Angada slowly caught that. तो यहां हम संपन्न करेंगे वर्क को और वर्क में कुछ नहीं करना है इसके बाद अगर वर्क नहीं हुआ इट डिड वर्क आउट सो इट विल नॉट फोन वर्क आउट इफ इट डजंट वर्क आउट विद दिस मच इट विल नॉट वर्क आउट शैल आई रब इट नाउ थोड़ा सा 10 मिनट है एनर्जी की बातें करते हैं हाँ सर क्या हो गया फिर क्या टेंशन है नो दिस इज एम जी हाँ दिस एंगल स्केल का है एक तो ना तुम ये स्केल लाते हो ट्रांसपेरेंट स्केल रखा करो ठीक है ना This is the you want to find out work done by the gravitational force. Suppose आपको ये सब ताम झाम नहीं करना है. What is the gravitational force? Mg. Work done by Mg. And this is the direction of your S. This is the displacement which is happening. Right? Yes, sir. And you have to now, so you have to take the angle between the displacement and Mg. Do you agree? Yes. That means you are interested in this particular angle. And this angle is how much? Theta. So this angle is 90 minus theta. 90 minus theta. Okay. So you now write mg and name this angle as let's say we name this angle as x so you write w is equal to work done is equal to likho work done is equal to mg s cos x ha ab x ko 90 minus karo to wo ho jayega phir sin theta samjhing yes sir very good पूरा उसी टोन में बोलता है यस सर मिना तुम भाई साहब चल आई लव दिस ओके चलो थोड़ा सा एनर्जी की टॉय एग्जांपल अब तो ये टॉय का बाप कर चुके हो नाउ यू नो हाउ टू ड्राइव अ ट्रक सो यू शुड जस्ट सिट ऑन एन ऑटो एंड ड्राइव इट विथ योर लेग्स इतना अगर तुम स्कूल में कॉपी देख लिया कोई वो हार्ट अटैक कर लेगा तुम्हारा हाँ ऐसा भी होता है व्हाट नॉनसेंस यू आर टीचिंग टू ग्रेड 9 पीपल चलो तो वर्क खत्म एंड ऑफ चैप्टर 1 उरी मूवी की तरह चैप्टर 2 बिगिंस एंड चैप्टर 2 इज अबाउट एनर्जी Now, there are some lot of kahani we can do on this. Energy. Energy is the ability to do work. Energy is always conserved. Energy can neither be created nor be destroyed. वो सब उतना वक्त नहीं है मेरे पास अभी. वो पढ़ते रहना अपने आप. ठीक है? एक चीज जो हमें समझना है, work and energy are analogous to each other. आपके बॉडी में जितनी एनर्जी है उतना ही आप वर्क करोगे आप पे जितना वर्क कोई कर देगा उतना ही आप एनर्जाइज हो जाओगे Understood? Spring. No threat. Compress the spring. Are you doing work? Yes. You are doing work against the compression force of the spring. और अभी ऐसा लेके गाल सामने लेके छोड़ दो तो फटास करके मारेगा ना तो the spring gets energized. So, हम लोग जब energy की बात करते हैं energy is also measured in this unit called joule. Same. Okay. And henceforth, wherever we go, we'll see E and W are actually analogous to each other. W calculate किया तो E मिल गया E भी calculate करोगे तो W आपको मिलना शुरू हो जाएगा In this chapter, we talk about mechanical energy. So, mechanical energy, the energy
due to which you are able to do mechanical works. What are mechanical works? A roller ball, lift something, push something. Electrical energy, electrical works से जो आता है. Geothermal energy, जो आपके geography मतलब earth की नीचे के layers की गर्मी से आता है. Tidal energy, wind से आ रहा है. So we'll be talking about mechanical energy. In mechanical energy, what we study are two basic forms. One is called potential energy. Yo, wah. And one is called kinetic energy. ओके बात करते हैं पोटेंशियल एनर्जी की. इसमें भी दो पार्ट है, ठीक है. वन इज कॉल्ड जीपीई, वन इज कॉल्ड ईपीई. वी विल बी डीलिंग विद जीपीई मोर. जिसको डील नहीं करेंगे उसको जरा देख लेते हैं वो क्या होता है. आएंगे यार मजे से लो ना, इतना काहे टेंशन है. इतना जल्दी किसको है, स्लोली बताओ ना. Yeah, jaldi kisko? Elastic potential energy. Now, whenever you talk about potential energy, now first let us first understand potential energy. Potential energy is the energy of a body. Okay, this is energy possessed by a body by virtue of position. किसी पोजीशन के लिए अगर आप में एनर्जी आ जाता है, बच्चा है जमीन में बिठा दो कुछ नहीं है, पत्थर है जमीन में रखो कोई टेंशन नहीं, यहां रख दो तो इसमें एनर्जी आ गया. क्यों? क्योंकि इसके नीचे आपका सर रख के इसको छोड़ देंगे तो ब्लड निकलेगा लगने से, और ऊपर ले गया तो और, है ना. ड्यू टू पोजिशन, कहीं भी पोजिशन, हाथ है ऐसा है थोड़ा सा ऐसा कर दिया तो एक पोजिशन चेंज किया तो इज इट गेटिंग एनर्जाइज. इफ इट गेट्स एनर्जाइज देन वी से दैट सॉर्ट ऑफ एनर्जी दैट यू हैव acquired. Now energy can never be created nor be destroyed. The energy that got transformed into your body due to something, whatever thing it is, but this energy is due to this. ये position में रहने से energy आता है, नहीं तो energy नहीं आता है. ऐसे energy को हम कहते हैं potential energy. समझ में आया? Now elastic potential energy is also like in Cambridge they will learn this as strain energy. इससे और क्लियर हो जाएगा. दिस इज अ टाइप ऑफ पोटेंशियल एनर्जी ड्यू टू कंस्ट्रेंट ऑफ अ बॉडी. कंस्ट्रेंट मतलब समझ रहे हो? कंस्ट्रेंट मतलब अगर आप बॉलीवुड मूवी देखते तो बहुत अच्छा सुनोगे. दिस अ टिपिकल सीन 80s एंड 90s बॉलीवुड. हीरोइन विल बी डांसिंग, हीरोज मदर इन हैंडकफ, हीरो इन हैंडकफ, सब हैंडकफ में बांध के रख दिया है. एंड दैट विलेन though not that powerful, he's coming and slapping everyone, and then hero says ek baar mere haath khol de to main tujhe bataun. Constrained hai abhi wo. Constrained ka matlab catapult liya, khinch ke rakh liya hai. Constrained, strain ho gaya. Abhi energy hai, zabardast hai, iske muh pe chhodiye thapak se jayega. Arrow, bow khicho. Constrained energy hai, ha hai. It is an energy due to position, but due to constraint of a system. बचपन था हमारा, आपके तरह हम लोग मोबाइल से तो ऐसे ऐसे खाना नहीं खाए. हमने कैसे खाना खाया? छोटा सा बंदर वाला खिलौना था, चाबी दे देता था और बंदर टिक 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 बजाता है. What are you doing? You are winding basically a coil inside. And once you wind the coil, it has got constraint. Now the coil wants to unwind, but it will not allow you to unwind so quickly. The unwind happens over a chain of gear. So the bandar does tick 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 tick. और घड़ी जो हम करते थे, समझ में आया? Constraint. So elastic potential energy is the potential energy possessed by a body due to a constraint of the body. Some sort of constraint you have done. Constraint. Energy है ना? गाल लाओ जरा दिखाते हैं, ठपाक करके लगेगा. ठीक है. ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी होता है एक्चुअल ग्रेविटेशनल हेड के लिए, मींस हाइट. ये जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है, दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू स्टडी. एंड दिस इज द एनर्जी ड्यू टू पोजीशन. ये भी पोजीशन ही है, बट यूजुअली इट मींस वर्टिकल हाइट. है ना? पानी रख दो कहां? Once you flush the toilet, there is a water in the toilet. I always give ganda example. This water in the toilet. वो पानी कुछ नहीं कर सकता है. वही पानी को ऊपर उठाकर टंकी में रख दो,
है ना, खोल दोगे शावर से तो आदमी नहा सकता है, रास्ते में कोई व्हील रख दोगे तो वो व्हील को घुमा सकता है, उस घूमते हुए व्हील से जनरेटर घूम सकता है, जनरेटर से पावर आ सकता है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है ना। अब दीपांशु को बोलो दीपांशु बस के ऊपर चले जाओ, हाँ वो क्या था, चल छैया छैया शूटिंग करेंगे, दीपांशु बस के ऊपर चला गया, बस जैसे ही गियर लगा के आगे जा रहा है, चलते ही सर चल रहा है, डर गया दीपांशु, ऐसे पकड़ लिया, दीपांशु का हाइट ऊपर है ना, सो दिस एनर्जी इज मोर इज द एनर्जी ऑफ अ बॉडी, लेस इज द स्टेबिलिटी। फिर दीपांशु आके सीट में बैठता है, सबसे दीपांशु सेफ कहाँ होगा, फ्लोर में बैठ गया, तो अब बस कहीं भी घुमाए हमें कोई डर नहीं है, हम तो गिरने का कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। तो अगले क्लास में हम पोटेंशियल एनर्जी की डिराइवेशन को देखेंगे, हाउ एंड देन विल सी प्रॉब्लम्स ऑन पोटेंशियल एनर्जी, इसको हमें करना नहीं है नाइन में। सो पोटेंशियल एनर्जी में ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, एनर्जी पोजेस्ड बाय बॉडी ड्यू टू द ग्रेविटेशनल हेड, हाइट, हाइट आना चाहिए। Both are positions. See, this is also a position. This is a position due to vertical upliftment, and this is a position due to a constraint. Huh? Oh, instability. नहीं पता। अरे, तो आप जितना ऊपर जाओगे एक सिस्टम में, the more higher the CG of a system is, the system is more unstable. ये गिरेगा। ये गिरेगा, चांस है ना, थोड़ी हवा देने से गिर जाएगा, हिल रहा है देखो, ये गिरेगा, तो समझ में आ गया ना तुमको, ठीक है, वो अगले क्लास में करेंगे। चलिए, लेकिन होमवर्क यू नो, उल्टा करके वो प्रॉब्लम करना है, ठीक है, चलो।